अप्रैल के आखिरी में हुए बेमौसम बरसात ने ऐसा कहर ढाया कि बारात ही नहीं पहुंच पाई। गोरखपुर जिले के एक गांव में बेटी की शादी की पूरी तैयारी हो चुकी थी। दाल चावल और सभी पकवान बन के तैयार थे। बारात बस आने वाली ही थी, तभी अचानक तेज आंधी और मूसलाधार बारिश ने सब कुछ बिगाड़ दिया। पूरे पंडाल और आंगन में पानी भर गया। सारा व्यवस्था उथल पुथल हो गया। बारात को रास्ते में ही रोकना पड़ा। जिस पिता ने मेहनत मजदूरी करके सब कुछ तैयार किया था, उसके सामने सारा खाना धरा का धरा रह गया। लेकिन खुशी की बात तो यह रही कि इस आपदा में हुए नुकसान की भरपाई गांव के प्रधान जी ने भरने की बात कही है। उन्होंने कहा है कि बेटी की शादी अब मैं करवाऊंगी।